आज हम बनाने वाले हैं सीमेंट मिक्सचर में एलिफेंट टूथपेस्ट को बना पाते या फिर नहीं, चलिए देखते हैं। सबसे पहले हाइड्रोजन पेरोक्साइड डालते हैं और इसमें साबुन डालते हैं। अब फूड कलर भी डालते हैं। अब इसमें एक साथ पोटेशियम परमैंगनेट डालते हैं। 3, 2, 1 गो। वाओ, मजा आ गया आज तो गाइस वीडियो पसंद आई है तो लाइक का बटन जरूर से दबा देना। और इस एक्सपेरिमेंट को किया है क्रेजी XYZ ने।